रोहित को जो कल पायलट हमारे शहीद हुए थे पटनीटॉप, लोग हैं वो भी पहुंचे हुए हैं और मेजर रोहित जितने भी आर्मी के जवान हैं वो यहाँ पे श्रद्धांजलि दे रहे हैं। मेजर रोहित आर्मी के ऑफिसर्स और जवान ने आज यहाँ पर अंतिम पूरे भारतवर्ष के लिए है उसके साथ लाइक Bye.